तो ये हमारा एसर का मॉनिटर है। बच गया। सीन ही हो जाता है अभी। ये देखो, तो फाइनली आज हमारा इतने दिनों का इंतज़ार हुआ ख़त्म। तो आज जाके लाते हैं फटाफट से। तो फाइनली जिस दिन का हमें बेसब्री से इंतज़ार था, पिछले 5-6 महीनों से इंतज़ार था, तो आज हमारे लिए ये दिन जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है। तो फाइनली आज हमारा 5-6 महीने की मेहनत करने के बाद आज हमारा पीसी आने वाला है। तो अभी जाते हैं फटाफट पीसी लाते हैं, उसके बाद आगे का दिखाते हैं कि पीसी के अंदर क्या क्या है। वो सारी चीज़ें हम आपको बताते हैं, एक एक चीज़ एकदम प्रॉपर। आज के बाद से ब्लॉगिंग दिखेगा। तो फटाफट बेगर टाइम वेस्ट करते हम चलते हैं, फटाफट जाके अपनी पीसी को लेके आते हैं। तो हम पहुंच चुके हैं शॉप के बाहर, बस जाके लेके आना है। मेरा इधर निवेश साथ में ही आया हुआ है और हम लोग निकालते हैं अपना पीसी वगैरह लेके चलते हैं, फिर दिखाते हैं। और बस लेने आए हैं आज। हाँ ठीक है। हम मेरा अपना मॉनिटर और मदरबोर्ड वगैरह। तो ये हमारा एसर का मॉनिटर है। बच गया। सीन ही हो जाता है अभी। स्लीव है ना वो नहीं। हाँ, इसका बैक साइड दिखा दे कैसा है। पूरा वाइट, इतने बाद सब कुछ वाइट वाइट हो जाएगा। तो क्वालिटी तो रहेगा ना, एक नंबर है ना। 100 हर्ट्ज के साथ है, 99% एसएसडी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वीडियो है यार भाई, जब लगे आ जाना। हाँ दुकान कहीं थोड़ी आ रही है। सही बात। ठीक है, पूरा वाइट वाइट। ओके, फुल वाइट है। ये हेडफोन चेक हो रहा है। ये देखो, और ये अपने को ब्लू लेना था लेकिन अवेलेबल नहीं है, ब्लैक ले लिया। ठीक है, हाँ, ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा और ये तो पूरा वाइट रहेगा। तो इसका करवा देते हैं बिल। ठीक है, अब बिलिंग हो रहा है यहाँ पे और आधा सामान इधर पड़ा जाता है और यहाँ तो ये हमारा बिल। का चेहरे पे खुशी। ठीक है, सबके सी नंबर तो सब है और वारंटी वगैरह भी सबके इससे ही होगी, सेल नंबर से। अरे आ गया ना, अब तो स्पेस बचा के करेगा तो उसके अलावा कुछ आना भी नहीं उसमें। तो चेन भी तो लग जाए मेरे भाई। उसमें भी लग जाएगी चेन तो। ये थोड़ी, मैंने तो नीचे वाला करा था ना। डील हो गया डन। तो अब बिल लेते फिर करते हैं। तो हो गया सर पेमेंट वगैरह। ये आपका बिल लीजिए। थैंक यू, किसी को फुल्ली एंजॉय कीजिए। धन्यवाद। बहुत अच्छा आउटपुट परफॉर्मेंस निकालिए। हाँ बिल्कुल, लाइफ बहुत ग्रो कीजिए। थैंक यू। ऑल द बेस्ट।
तेज बोलो, आवाज में बोलो। अच्छी आवाज है। थोड़ा तबियत ठीक नहीं है, मैं क्या करूं? अच्छा हाँ यार, इसका भी तबीयत ठीक नहीं है, मेरा भी कल से तबीयत ठीक नहीं था बिल्कुल भी। मैं सोच रहा था कि मैंने करना है और करना है और करना है। तो वो थोड़ा बड़ा दिक्कत थी कि मैं आ नहीं पा रहा था उस चीज़ में। हाँ क्या बोल आया नहीं अलग अलग मेहनत। नहीं तो अपन ऐसे ना बहुत स्ट्रगल करते हैं कोई चीज़ के लिए। हमने संघर्ष। बहुत अच्छा बोला, इंग्लिश मीडियम वाला है, बातों से पता ही चल गया होगा। आज जैसे इम्पोर्टेंट दिन था हमारे लिए, आप देख सकते हो कितना देखो कितना सामान लिए हुए हैं, आगे बहुत सारा पड़ा हुआ है। लेके जा रहे, गाड़ी में पूरा नहीं आ रहा है, बस लेके जा रहे हैं। तो हम पहुंच गए अभी। रुको मैं उतर रहा हूँ, है ना? चलो अब हम उतारते हैं। ये पकड़ना कैमरा, चल। अरे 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 देखना है ना। अरे अरे देखो एक ऐसे उठा के लेके जा रहा है उसको, और मेरे हाथ में देखो कितना सारा उठा रखा है हमने। और नहीं है कुछ। और मैं हूँ ना। देखो ये इंजीनियर साहब लगे हुए हैं अपने काम में, इन्होंने डब्बे वब्बे से निकाल के रेडी हो गए इधर। थोड़ा सा भी नहीं रुकना इनको तो। ये देखो ये भी वाइट और ये भी वाइट। और एक चीज देखो, ये देखो ये भी पूरा वाइट, ये भी पूरा वाइट।